S1 में देख रहे हैं ये बिल्कुल यहाँ गया है, एकदम दिक्कत है। सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। यहाँ रहता दर्द ये ना, और इसमें दोनों में ये ना। अभी बताइएगा आप, ठीक है, दर्द है कि नहीं। कमर टेढ़ा हो गया है आपका, देखिए विकास जी, टेढ़ा है कि नहीं है। हाँ, टेढ़ा हो गया कमर आपका। तो आगे झुक करके जो काम करते हो ना घर में, वही है कहानी इसका। एकदम इसको सीधा रखिए और एकदम ढीला छोड़ दीजिए शरीर को, ठीक है। छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए एक बार, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ठीक है, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ठीक है, पैर सीधा कर लीजिए। देखिए इधर, देखिए छोटा बड़ा है, कौन सा छोटा है कौन बड़ा है। ये बड़ा है, ये छोटा है। हाँ चलिए, छोड़िए, यही लीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़िए ढीला। छोड़िए, बस हो गया, पैर सीधा कर लीजिए। छोड़िए छोड़िए छोड़िए। सबसे दर्द है इसमें। तो ये देखिए, छोड़िए, छोड़िए। यदि और आ जाइएगा ना, छोड़िए। अरे बस छोड़ दिए। छोड़ दीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। कमर तक खिंचाया। कमर पर नहीं लगा, लेकिन यहाँ से खिंचा गया ना, ठीक है, वही बोले तरीके से खत्म कर देंगे।
चलिए देखिए तो दर्द, उठ के देखिए कहाँ कहाँ बचा हुआ दर्द। अभी ठीक लगता है? आगे झुक करके देखिए, कमर आपका जांग में जहाँ दर्द हो रहा था वो बताइए। देखिए किसमें दिक्कत हो रहा था ये दर्द होता है। अभी? ज़्यादा झुक करके काम नहीं करना है अभी, ठीक है? एक्सरसाइज यहाँ बता देंगे, लेकिन झुक करके जो करते समझ गए, नस दब रहा है तब यहाँ जाकर के प्रॉब्लम होता है। अभी तो ठीक है, ये वाला देखिए दर्द, देखिए ये वाला हाथ वाला देखिए, अभी ठीक है? हाथ उठाइए, ठीक है? ठीक है ना? कुछ गड़बड़ी कुबर हो गया, डांड गोस पते नहीं अब सही हो चलता। जाएगा, सीधा तो हो गया आप। देखिए एक बार और करेंगे और सीधा हो जाएगा। तो क्या करें सर, सवेरे आए हुए हैं, सब फिर नहीं जाएंगे कल क्या? नहीं, ये 8 दिन के बाद, ठीक है? ठीक। चलिए ठीक।